अभी हम बस जा रहे हैं, देख रहे हैं कहाँ से टिकट लेनी है, कहाँ जाना है। डैडी और आरा ढूंढ रहे हैं। तो वो जो सामने दो लोग खड़े हैं उन्होंने हमें बताया कि हमें जाना है स्ट्रेट और वहाँ से हमें लेनी है टिकट। और यहाँ पे डैडी बता रहे हैं कि यहाँ पे फार्म में क्या क्या देखने मिलेगा। मैंने इनकी वॉइस म्यूट की है क्योंकि ये हमारा वीडियो इंग्लिश में है। आपको अगर ये वीडियो इंग्लिश में आरा, मम्मी और डैडी की ओरिजिनल वॉइसेस के साथ देखना है तो आप आरा किड्स टीवी आरा विजिट द फार्म वीडियो सर्च कर सकते हैं, आपको मिल जाएगी। यहाँ पे डैडी आरा को बैंड टाई कर रहे हैं जो कि हमें टिकट बाय करने के बाद ये बैंड मिलता है। तो डैडी ने आरा को बैंड पहना दिया, अभी मुझे पहना रहे हैं। अभी ये लोग चल दिए। फर्स्ट ये लोग बोले कि हम लोग फार्म एनिमल्स देखेंगे। तो देखते हैं कौन कौन से एनिमल है यहाँ पे। लग तो काफ़ी अच्छा रहा है यहाँ पे, देखते हैं।